आगे से फिर आगे और जोर से टन टन बोलेगा। मोटा वाला बोलेगा बाबूजी बाबूजी। यहाँ पे मारो जोर से। मोटा पत्थरों में अलग ही आवाज आती है। ये सुनो, ये देख दिया, देख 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 में बस ये नॉर्मल पत्थर में इस प्रकार की आवाज आती है। ये थोड़ा हुआ है ये गन भी डाल रहा है। ये तो मिलियो नहीं, मालिक ने मना कर दिया, भगा दिया उनको। यहाँ पे धन वन भी था ना। हाँ पुराने जमाने। ये दो पत्थर है वो। अंदर से मतलब निकाला भैया, अंदर से आवाज आती है। देखो देखो ये देखो। अरे घूमना है तो घूमना है। इन पत्थरों में से वो आवाज नहीं है। सिर्फ वो दो पत्थर ही है। हाँ इधर चला। चल दे अबे देखो जी कर देखो चलो देखिए चलो बाबू चलो मेरा सुनी को भी चली चारों तरफ देखूं मैं। चलो वहां थैली में कर तो थैली में अंदर हम क्या चढ़ी बैठने से गायें वगैरह हां वो ऊपर है। ए भूपिया में जजे मार में जाओ ना भूपिया सब ये छटांग लगी हुई है भाई। बड़े बड़े चट्टाने हैं ऊपर, देख लो आप।